वर्ल्ड वॉर 2 के समय अमेरिका अपने मिसाइल के अंदर कबूतर को बैठा देते थे। असल में ये कोई नॉर्मल कबूतर नहीं था, बल्कि इसे एक अनोखी ट्रेनिंग दी जाती थी। दरअसल इस कबूतर के सामने एक स्क्रीन होता था और जब भी इस स्क्रीन पर कोई जहाज दिखाई देता तो कबूतर अपने चोंच से उसे टच करता, जिसके बाद उसे खाने के लिए दाने मिलते थे और खाने के लालच में सारे कबूतर ये काम बार बार करते थे। असल में कबूतर की चोंच में एक तार लगा रहता था और जब भी ये तार स्क्रीन पर टच होता तो मिसाइल अपनी डायरेक्शन बदल लेती थी। इसलिए जब भी स्क्रीन पर दुश्मन का जहाज दिखाई देता तो कबूतर खाने की लालच में उसे टच करता और मिसाइल अपनी डायरेक्शन बदलकर दुश्मन के जहाज की तरफ जाके ब्लास्ट हो जाती थी।